नमस्ते गाइस, वेलकम टू एसपी कार एक्सेसरीज उंदरी। आज हमारे पास आई किया सेल्टोस। इसमें काफ़ी सारे स्वॉल मार्क्स हैं। कस्टमर का ये रिक्वायरमेंट है, उनको गाड़ी की पुरानी शाइन वापस चाहिए। इसके लिए हम करेंगे एक बेसिक सा कॉस्ट इफ़ेक्टिव टेफ्लॉन कोटिंग। आप देख सकते हो गाड़ी में माइनर स्क्रैचेस हैं। हम बिफोर आफ्टर दोनों का वीडियो बनाएंगे और आप बताना आपको काम कैसा लगा हमारे कमेंट सेक्शन में।